यहाँ बच्चों के खेलने के लिए तरह तरह के उद्यान हैं। देखिए आप लोग कैसे बच्चे लोग एंजॉय कर रहे हैं। बच्चों के खेलने के लिए बहुत से चीज़ें हैं जो आप लोग देख सकते हैं इस वीडियो में। उस समय पार्क बहुत खाली खाली था क्योंकि हम लोग सबसे पहले आ चुके हैं। ये भीड़ होता है 2 बजे के बाद और हम लोग आ गए थे 10 बजे में।